आज सुबह सुबह जब मैं अपने घर से बाहर निकला तो मैंने देखा कि यहाँ पर कोई अपनी सुपर कार छोड़ के गया है। तो मैंने भी उस कार को पकड़ के सीधा अपने गैरेज के अंदर डाल दिया। लेकिन तभी मुझे एक फोन आता है और वो फोन इस कार के मालिक का होता है, जो कि मुझसे कहता है कि ये कार आज से तुम्हारी, क्योंकि पुलिस वाले मुझे पकड़ के ले जाने वाले हैं। और इसके थोड़ी देर बाद मुझे पता चलता है कि ये कार हमारे शहर के सबसे बड़ी माफिया की कार है, जिसको पुलिस वालों ने पकड़ लिया है। तो इसका मतलब ये है कि ये कार अब से हमारी है। और दोस्तों, मैं सोच रहा हूँ क्यों इस कार का कलर चेंज कर लिया जाए। वैसे हमें इस कार के ऊपर कौन सा कलर लगाना चाहिए, ये आप लोग हमें कमेंट करके बता देना। और जिस भी कलर के कमेंट सबसे ज्यादा होंगे, हम इस कार के ऊपर उसी कलर को लगाने वाले हैं। तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके अपने कलर का नाम हमें कमेंट करके